हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द बायोलॉजी वर्ल्ड। इन प्रीवियस वीडियो वी डिस्कस अबाउट अवर सेकेंड चैप्टर, दैट इज बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। द इंट्रोडक्टरी पोर्शन वी ऑलरेडी फिनिश। इन दिस वीडियो वी डिस्कस अबाउट डिटेल्स ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। इट इज ऑल्सो नोन एज विटेकर्स क्लासिफिकेशन। इट इज ऑल्सो नोन एज Whittaker's classification, because five kingdom classification was given by R.H. Whittaker. So this classification is also known as Whittaker's classification. The classification which is given by Whittaker is five kingdom classification. These five kingdoms are: first kingdom is Monera, second kingdom is Protista, third kingdom is Fungi, fourth kingdom is Plantae, and fifth kingdom is Animalia. We know that Monera kingdom include all the prokaryotic animal, prokaryotic animals. Protista include eukaryotic unicellular animal, eukaryotic unicellular. Fungi include saprophytes, it is saprophytic. Plant is autotrophs, synthesis is own food, and animals have heterotrophs depending on other living organisms. So it is the five kingdom classification which is given by R.H. Whittaker. We have already seen two kingdom classification, three kingdom classification, four kingdom classification, and even six kingdom classification, which is given by different scientists. In detail study, we already discuss and understand about our previous video. So why we following the five kingdom classification? हमने जो इतने सारे 2, 3, 4 even 6 kingdom classification जो हमने study किया, उसमें से हम सिर्फ ये Whittaker's classification कि जो five kingdom classification है उसको ही क्यों follow करते हैं? So now we discuss about parameters of this classification, criteria of this classification, and we discuss about the criteria on which this classification was based. So in this portion we discuss about all the five kingdom classifications parameters and criteria. It is very natural classification. Whittaker used very primitive and very useful criteria for this classification. Now we discuss about the criteria of five kingdom classification. So the criteria of five kingdom classification: first criteria is cell structure, means this organisms is unicellular or multicellular, the cell is simplest cell or complex cells. So the first criteria is cell structure. The second criteria is organization, the thallus organization. It is a second criteria. In this criteria, the Whittaker is discuss about the cell level organization, means cellular organization, tissue level organization, organ level organization, and the organ system level organization are included. So in this criteria, the Whittaker discuss about the these five kingdom, in five kingdom which type of organization are found. So this is the second criteria of the
व्हिटेकर्स क्लासिफिकेशन. नाउ थर्ड क्राइटेरिया इज मोड ऑफ न्यूट्रिशन. वी शो दैट थ्री टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन आर प्रेजेंट, दैट इज ऑटोट्रॉफस, सेप्रोट्रॉफस एंड हेटरोट्रॉफस. सो दिस फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन ऑर्गेनिजम्स आर विच टाइप ऑफ न्यूट्रिशन टेक प्लेस. सो इन बेसिस ऑफ थ्री विटेकर्स आर इंक्लूड दिस क्राइटेरिया इन दिस क्लासिफिकेशन. नाउ द फोर्थ क्राइटेरिया इज रिप्रोडक्शन. विच टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन टेक प्लेस इन एवरी किंगडम, लाइक सेक्शुअल, ए सेक्शुअल एंड सिंगेमी. सो इट इज द वेरियस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन. एंड लास्ट फिफ्थ क्राइटेरिया इज फाइलोजिनेटिक रिलेशनशिप. ये जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है, जो फाइव के फाइव किंगडम है, उनमें कौन कौन से रिलेशनशिप है जो इवोल्यूशनरी बेस पर उनको कनेक्ट करते हैं. सो इट इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ क्राइटेरिया इंक्लूड इन विटेकर्स इन हिज क्लासिफिकेशन. सो दिस इज द फाइव फिफ्थ क्राइटेरिया विच इज इंक्लूड इन विटेकर्स क्लासिफिकेशन. फर्स्ट वन इज सेल स्ट्रक्चर, सेकेंड वन इज थैलस ऑर्गेनाइजेशन, थर्ड वन इज मोड ऑफ न्यूट्रिशन, फोर्थ वन इज रिप्रोडक्शन एंड फिफ्थ वन इज फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप. नाउ दिस थ्री आर सेल स्ट्रक्चर, थैलस ऑर्गेनाइजेशन एंड मोड ऑफ न्यूट्रिशन. दिस थ्री क्राइटेरिया आर मेन क्राइटेरिया विच फोकस और विच इंक्लूड इन वेरी फेमस इन फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. इट इज बेस्ड ऑफ दिस क्लासिफिकेशन. ये जो फाइव क्राइटेरिया है उसमें से जो सेल स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनाइजेशन लेवल है और जो न्यूट्रिशन की कॉम्प्लेक्सिटी है, उसके बेस पर सबसे ज्यादा क्लासिफिकेशन है वो हुआ है. ये तीन जो मेन क्राइटेरिया है उसको व्हिटेकर ने सबसे ज्यादा फोकस किया है, सबसे ज्यादा इंक्लूड किया है ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में. सो नाउ वी विल शो लोअर टू हायर क्लासिफिकेशन एंड डिटेल स्टडी ऑफ विटेकर्स क्लासिफिकेशन और दिस फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. सो इन फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन वी शो दैट मोनेरा इज वेरी प्रिमिटिव किंगडम एंड द एनिमल एंड प्लांटी आर वेरी हाई लेवल हायर किंगडम. सो वी क्लासिफाई लोअर टू हायर. सो वी डिस्कस अबाउट मोनेरा टू एनिमेलिया. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट लोअर टू हायर विटेकर्स क्लासिफिकेशन एंड वेरियस टाइप और फाइव किंगडम. नाउ फर्स्ट क्राइटेरिया इज द फर्स्ट क्राइटेरिया इज सेल स्ट्रक्चर, द फर्स्ट क्राइटेरिया ऑफ विटेकर क्लासिफिकेशन इज सेल स्ट्रक्चर. सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन अवर एट चैप्टर दैट इज टू टाइप ऑफ सेल्स आर प्रेजेंट, दैट इज प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल. इन प्रोकैरियोटिक सेल इट इज वेरी सिंपल सेल स्ट्रक्चर, नो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स आर प्रेजेंट, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन आर एब्सेंट, जीनेटिक मटेरियल आर प्रेजेंट इन साइटोप्लाज्म. सो इट इज वेरी प्रिमिटिव एंड वेरी सिंपल स्ट्रक्चर. सो सेल स्ट्रक्चर इन क्राइटेरिया वी इंक्लूड प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल. प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल. इन प्रोकैरियोटिक सेल वेरी सिंपलेस्ट स्ट्रक्चर ऑफ सेल इज प्रेजेंट एंड वी इंक्लूड ऑल प्रोकैरियोटिक सेल एंड गिव द किंगडम इज मोनेरा. सो इट इज द फर्स्ट किंगडम ऑफ विटेकर्स क्लासिफिकेशन एंड दैट इज मोनेरा विच इज
फर्स्ट बेस्ड ऑन फर्स्ट क्राइटेरिया दैट इज सेल स्ट्रक्चर. द प्रोकैरियोटिक सेल इज वेरी सिंपल सेल एंड द यूकैरियोटिक सेल इज कॉम्प्लेक्स सेल और एडवांस सेल्स बिकॉज द न्यूक्लियस इज प्रेजेंट, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स आर ऑल्सो प्रेजेंट. सो यूकैरियोटिक सेल इज कॉम्प्लेक्स और एडवांस्ड सेल और प्रोकैरियोटिक सेल इज वेरी सिंपल सेल एंड वी इंक्लूड द फर्स्ट किंगडम दैट इज मोनेरा. नाउ द सेकेंड क्राइटेरिया इज कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स. We know that eukaryotic cell have two type of cells are present, two types of organisms are present. In some organisms have only one cells and one cells are function all the body functions. So these organisms are cells unicellular and other side most probably most of the organisms have two or more cells and that we say as multicellular cells. In eukaryotic cells we include one cells which function all the body functions are include two cells are composed and form the tissue form the tissue combined and form organ connect and combine and provide organ system, form the organ system, and organ system are form organ level system. So this is our cell to organ level organizations are found in multicellular organisms. In unicellular, एक ही सेल जो पूरे बॉडी का हैंडल करता है, जो पूरी बॉडी का फंक्शन कंट्रोल करता है, so इसीलिए उसको यूनिसेल्युलर कहा जाता है. यूनि यानी कि वन और सेल्युलर यानी कि सेल. सो एक ही सेल पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, पूरी बॉडी का फंक्शन करता है, सो इसीलिए उसको यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं. जो एक सेल है वो एक सेल से दो सेल कंबाइन होकर अगेन टिश्यू फॉर्म करेंगे, दो या तीन टिश्यू कंबाइन होकर ऑर्गन फॉर्म करेगी, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम डेवलप होगा. सो ये जो पूरा का पूरा सेल टू ऑर्गन लेवल का जो चार्ट है वो हमने ऑलरेडी चैप्टर वन में डिस्कस किया हुआ है. सो यहाँ पे जो सेकंड क्राइटेरिया है उसके बेस पर हम यूकैरियोटिक सेल है उसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे. एक आएगा यूनिसेल्युलर यूनिसेल्युलर यूकैरियोटिक सेल मींस ओनली वन सेल इज प्रेजेंट. सो इट इज सेल्युलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन. सो यूनिसेल्युलर यूकैरियोटिक सेल को एक किंगडम में हमने इंक्लूड किया है और वो है प्रोटिस्टा. सो इट इज द सेकेंड किंगडम ऑफ विटेकर्स क्लासिफिकेशन एंड दैट इज प्रोटिस्टा. अब यहाँ पे जो यूनिसेल्युलर है उसके ऊपर हम यूकैरियोटिक सेल को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक है यूनिसेल्युलर और दूसरा जो है वो है मल्टी सेल्युलर, जिसमें यहाँ पे यूकैरियोटिक यूनिसेल्युलर एनिमल्स और ऑर्गेनिजम्स में हमने ओनली वन सेल्स प्रेजेंट है. सो इसीलिए ये सेल्युलर ऑर्गेनाइजेशन है. यहां से आगे दो सेल कंबाइन होकर टिश्यू से ऑर्गन फॉर्म करने वाले हैं. सो मल्टी सेल्युलर एनिमल्स हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशंस आर ऑब्जर्व. सो मल्टी सेल्युलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स एंड यूनिसेल्युलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स आर फाउंड इन यूकैरियोटिक सेल. इन मल्टी सेल्युलर we have include third criteria and that is mode of nutrition. mode of
न्यूट्रिशन इन मल्टी सेलुलर एनिमल्स थ्री टाइप ऑफ मोड ऑफ न्यूट्रिशन आर ऑब्जर्व. फर्स्ट वन इज ऑब्जर्व ऑटोट्रॉफस. सेकेंड वन इज सेप्रोफाइट्स एंड थर्ड वन इज हेट्रोट्रॉपस. सो ऑटोट्रॉपस, सेप्रोफाइट्स एंड हेट्रोट्रॉपस. सो इन ऑटोट्रॉपस वी इंक्लूड अवर फोर्थ किंगडम एंड दैट इज प्लांटी एंड इट इज द फोर किंगडम ऑफ विटेकर्स क्लासिफिकेशन. सेप्रोफाइट्स मीन्स ऑर्गेनिजम्स आर डिपेंड डिकेइंग मैटर ऑफ लिविंग, सो इट इज डिफरेंट किंगडम एंड दैट इज फंजाई. एंड हेट्रोट्रॉफस दैट इज एनिमेलिया. सो इट इज फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन विच बेस्ड ऑन अवर गिव द क्राइटेरिया ऑफ विटेकर्स क्लासिफिकेशन. सो फर्स्ट वन इज मोनेरा, सेकेंड वन इज प्रोटिस्टा, थर्ड वन इज फंजाई, फोर्थ वन इज प्लांटी एंड फिफ्थ वन इज एनिमेलिया. दिस इज द बेसिक क्लासिफिकेशन. मोस्ट प्रोबेबली इट इज यूज बिकॉज द सेल स्ट्रक्चर, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड न्यूट्रिशन इज द बेस्ड ऑफ दिस क्लासिफिकेशन. दिस क्राइटेरिया आर बेस्ड ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. सो इट इज द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन नाउ वी डिस्कस अबाउट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. नाउ वी डिस्कस अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. द हियर फाइव किंगडम्स आर ऑलरेडी वी रिटन, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांट्स एंड एनिमल्स. सो एक एक कैरेक्टर्स लेते हैं और उसको डिस्कस करते हैं और उसको क्लासिफाई करते हैं. नाउ वी कंपेयर ऑल द फाइव बेसिस ऑफ क्राइटेरिया. फर्स्ट वन इज सेल टाइप. फर्स्ट कैरेक्टर इज सेल टाइप और सेल स्ट्रक्चर. सो मोनेरा इज प्रोकैरियोटिक. इट इज प्रोकैरियोटिक. प्रोटिस्टा इज यूकैरियोटिक, मल्टी यूकैरियोटिक, यूनिसेल्यूलर. फंजाई इज यूकैरियोटिक बट मल्टीसेल्यूलर. इट इज ऑल्सो यूकैरियोटिक, मल्टीसेल्यूलर और इट इज एनिमल्स इज ऑल्सो यूकैरियोटिक. मल्टीसेल्यूलर. सो इट इज द फर्स्ट क्राइटेरिया वी हैव ऑलरेडी डिस्कस. नाउ द सेकेंड कैरेक्टर इज सेल वॉल. वी नो दैट मोनेरा किंगडम हैव सेल वॉल एंड इट सेल वॉल इज मेड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन. सेल वॉल इज प्रेजेंट बट इट इज मेड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन. इन प्रोटिस्टा ऑल्सो सेल वॉल इज प्रेजेंट. इन फंगस सेल वॉल इज प्रेजेंट बट इट इज मेड अप ऑफ काइटिन. काइटिनियस सेल वॉल इज प्रेजेंट. इन प्लांटी इट इज प्रेजेंट बिकॉज इट इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द प्लांट सेल्स एंड इट इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज. एंड इन एनिमल सेल्स द सेल वॉल इज
एब्सेंट। नाउ थर्ड कैरेक्टरिस्टिक इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इन प्रोकैरियोट्स। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज टोटली एब्सेंट। इन प्रोटिस्टा इट इज प्रेजेंट बिकॉज इट इज द बेस। वी कैन डिफ्रेंशिएट मोनेरा एंड प्रोटिस्टा, यूकैरियोट्स एंड प्रोकैरियोट्स। सो मोनेरा किंगडम प्रोकैरियोटिक एनिमल्स हैव एब्सेंट ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एंड प्रोटिस्टा टू एनिमेलिया इट इज प्रेजेंट बिकॉज इट इज ऑल हैव यूकैरियोटिक एनिमल एंड यूकैरियोटिक एनिमल्स हैव कैरेक्टरिस्टिक दैट इज प्रेजेंट ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। नाउ फोर्थ कैरेक्टर इज बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। इन बॉडी ऑर्गेनाइजेशन मोनेरा हैव सेल्यूलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन बिकॉज नो टिश्यू ऑर्गन आर फाउंड। इन प्रोटिस्टा यूनिसेल्यूलर एनिमल्स हैव वन सेल सो इट इज ऑल्सो सेल्यूलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन। इन फंगाई प्लांट्स एंड किंगडम्स इट इज मल्टी सेल्यूलर सो टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन आर प्रेजेंट इन फंगस। टिश्यू टू ऑर्गन लेवल आर प्रेजेंट इन प्लांट्स एंड टिश्यू फॉर्म द ऑर्गन एंड ऑर्गन आर कंबाइंड एंड फॉर्म द ऑर्गन। सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन आर फाउंड इन ऑब्जर्व इन एनिमल्स। नाउ अवर फिफ्थ क्राइटेरिया इज मोड ऑफ न्यूट्रिशन। मोड ऑफ न्यूट्रिशन सो इन मोनेरा मीन्स की जो बैक्टीरिया है सो बैक्टीरिया इज ऑटोट्रॉफस ऑटोट्रॉपिक बिकॉज सम बैक्टीरिया हैव क्लोरोप्लास्ट लाइक पिगमेंट इन अवर बॉडी। इन सो क्लोरोप्लास्ट आर प्रेजेंट सो इट इज फोटोसिंथेसिस इट परफॉर्म फोटोसिंथेटिक प्रोसेस एंड प्रिपेयर अवर ओन फूड सो इट इज ऑटोट्रॉफिक। सम बैक्टीरिया आर हेटरोट्रॉफिक एंड सम आर सेप्रोफाइटिक। सो ऑल टाइप ऑफ मोड ऑफ न्यूट्रिशन आर शोन ऑब्जर्व्ड इन मोनेरा किंगडम। इन प्रोटिस्टा प्रोटिस्टा आर ऑल्सो ऑटोट्रॉफिक बिकॉज युग्लिनॉइड्स हैव क्लोरोफिल लाइक पिगमेंट एंड अदर्स आर हेटरोट्रॉपिक। इन फंगाई इट इज सेप्रोफाइटिक इट इज सेप्रोफाइटिक। नाउ प्लांट्स आर वी ऑल नो दैट इज ऑटोट्रॉपिक बिकॉज इट्स प्रिपेयर अवर ओन फूड। क्लोरोप्लास्ट लाइक पिगमेंट्स आर प्रेजेंट एंड ऑल द एनिमल्स आर हेटरोट्रॉपिक। सो इट इज द मेन कैरेक्टर्स are based on the criteria of Whittaker's classification and we classified in Monera, Protista, Fungi, Planti and Animals. So it is a five kingdom classification. It is very important classification and also asked in examination. Students, it is also prepared in NEET level examination. You have to ask this criteria based of question or MCQ in the criteria differentiation Whittaker's classification. So read carefully and notes are ready to your book. Write in the books and properly understand every sentence and every words in Whittaker's classification. So in today we discuss about the Whittaker's five kingdom classification. And these classifications are based on five criteria and we differentiate into the basis of these five criteria. Thank you, students.